दुबई जाना चाहते हो और वो भी ट्रेन से। विश्वास नहीं हुआ ना, मुझे भी नहीं होता जब मुझे पता लगा। यूएई गवर्नमेंट और भारत सरकार दोनों मिलकर एक अंडर वाटर ट्रेन का निर्माण करेंगी। इसका सारा खर्चा यूएई की गवर्नमेंट उठाएगी, जिसमें करोड़ों रुपए खर्च होंगे। इस ट्रेन की लंबाई 2000 किलोमीटर बताई जा रही है और ट्रेन की स्पीड 1000 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी, यानी कि 2 घंटे में आप दुबई पहुंच जाओगे। इस रेलवे ट्रैक के साथ साथ 2 टनल और बनाए जाएंगे, जिसमें एक टनल से भारत नर्मदा नदी का पानी दुबई भेजेगा और दूसरे टनल से दुबई तेल की सप्लाई करेगा। दोस्तों, ऐसे ही बहुत सारे वीडियो के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें।